हेलो, वेलकम टू माय चैनल कुकबुक। आज मैं बनाने वाली हूँ ग्रीन चिकन तंदूरी। इसके लिए 700 ग्राम चिकन लेंगे और इसे पुदीना और धनिया पत्ता को एक साथ इसे ग्राइंड मैंने पहले ही कर लिया है, उसे ग्राइंड कर लेंगे और इसे अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। ज़्यादा पतला नहीं करना है। अब एक बोल लेंगे, इस बोल में धनिया और पुदीना का जो मैंने पेस्ट बनाया है उसे डालेंगे। अब मैं इसमें 5 टीस्पून योगर्ट डालूंगी। अब मैं इसमें कुछ मसाला डालूंगी। 1 टीस्पून रेड चिल्ली पाउडर, 1/2 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, 1/2 टीस्पून जीरा पाउडर, 1/4 टीस्पून काली मिर्च पाउडर, सॉल्ट अपने स्वाद अनुसार। फिर नींबू लेंगे और थोड़ा नींबू का रस निचोड़ लेंगे। अब इसे अच्छे से मिक्स करके इसका पेस्ट बना लेंगे। मिक्स करने के बाद इसे हम चिकन में लगाएंगे। अब चिकन लेंगे। चिकन में मैंने कट लगाया हुआ है, तो इस चिकन में ये मिक्सचर पूरा अच्छे से लगाएंगे और इसका जो कट है उसमें भी ध्यान रखेंगे कि उसके अंदर भी मसाला अच्छे से लग जाए। ऐसे करके सारे चिकन में ये पेस्ट लगा लेंगे। हाँ, ये बहुत अच्छे से लग गया है। ऐसे ही करके धीरे धीरे सारे चिकन में लगा लेंगे और इसे एक अलग प्लेट में रख देंगे। हाँ, तो हमारा चिकन अच्छे से कोट हो गया है मसाला से, इसके अंदर भी अच्छे से लग गया है। अब इसे हम ओवन में डालेंगे और इसे ग्रिल करेंगे। तो चलिए इसे अब हम ग्रिल करते हैं। मैंने ओवन को प्रीहीट कर लिया है। तो इसे मैं ओवन में डाल
रेडी हो गया है। अब इसके आज का हमारा डिश आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। बाय बाय।